नमस्कार, मैं डॉक्टर राजीव सेठ पीडियाट्रिशियन आपके छोटे बच्चों का डॉक्टर बोल रहा हूँ। और मैं आपको कोल्ड और कॉफ़, बच्चों को ज़ुकाम और खांसी अक्सर लग जाते हैं, उसके बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। देखिए, मोस्ट कॉमन कॉज जो खांसी या ज़ुकाम का होता है वो होता है वायरल इन्फेक्शन। कभी नाक से उन्हें थोड़ा सा बलगम आने लगता है, ज़ुकाम होने लगता है, हल्की सी खांसी शुरू हो जाती है, तो ये वायरल इन्फेक्शंस होते हैं। इसमें आपको एकदम एंटीबायोटिक नहीं देनी चाहिए, और एंटीबायोटिक जैसी दवा तभी देनी चाहिए जब आपके पीडियाट्रिशियन आपको कहें तो। क्योंकि अगर आपका कोल्ड कॉफ नहीं ठीक होता तो ज़रूर आप अपने डॉक्टर के पास जाएंगे, और अगर उनको कुछ डिफरेंट टाइप ऑफ कोल्ड कॉफ हो, मान लीजिए अगर नाक से हरा सा बलगम आ रहा हो, या आपकी खांसी बहुत ज़्यादा हो गई हो, बच्चे को खांसी के साथ साथ बलगम आ रहा जो हरे रंग का हो, या बहुत ज़्यादा फीवर होने लगे, तो वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी हो सकता है। उस समय आपका चाइल्ड स्पेशलिस्ट ही आपको देख के सही दवा बताएगा। तो छोटी मोटी चीज़ें तो आप घर में खुद कर सकते हैं। अगर बच्चे को कोल्ड कॉफ हो, जैसे उसकी नाक साफ़ करिए, तो नाक के लिए एक सक्शन होता है, बल्ब सक्शन, उससे कर सकते हैं, मैनुअली कर सकते हैं। नेज़ो क्लियर नमक पानी की ड्रॉप्स आप उसके नाक के अंदर, कई नमक पानी की ड्रॉप्स अवेलेबल हैं, आप अपने केमिस्ट से ले सकते हैं। बच्चे को थोड़ा सा स्टीम दे सकते हैं, उससे भी उससे राहत मिलती है। छोटी मोटी डिकंजेशन मेडिसिन आपके घर में हो तो वो दे सकते हैं। लेकिन अगर ज़्यादा तकलीफ 3-4 दान से ठीक नहीं हो रही हो तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें और उनकी गाइडेंस में ही इलाज करें। थैंक यू।